जिन लोगों के पास घर है वो फिर भी शिकायत करते हैं, और इन्हें देखिए, इन लोगों के पास घर नहीं है लेकिन ये फिर भी किसी से शिकायत नहीं करते। तो मामला साफ है, स्थिति स्पष्ट है। जो है आपके पास उसी में खुश रहिए, क्योंकि आपके पास जितना है बहुतों के पास उतना भी नहीं है। इस वीडियो को देखने से आपको स्पष्ट हो जाएगा कि दुनिया कितनी संघर्ष के साथ चलती है, और आपका जीवन उससे भी ज़्यादा संघर्ष के साथ चलता है। भगवान करे इन्हें अगले जन्म में और ज़्यादा खुशियाँ मिलें।